साथियों नमस्कार। एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट, ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे टोरकफ मिंट। साथियों न्यू टोरकफ मिंट जो है टार्क्यू फार्मास्यूटिकल कंपनी का एक कप सिरप है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। टोरकफ मिंट सिरप है क्या, कहने का मतलब है डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे, साथ ही साथ बेस्ट कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजेस, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, dosage, direction for use and how to work टोरकफ मिंट सिरप इन द बॉडी। कहने का मतलब है मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की बात करेंगे, सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे और जो है साथियों एमआरपी की बात करेंगे। साथियों टोरकफ मिंट सिरप यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ, कहने का मतलब है सूखी खांसी, उसमें बहुत अच्छा रिस्पांस है इसका। इट रिलीव्स एलर्जिक सिम्टम्स सच एज स्नीजिंग, रनिंग नोज, वाटरी आइज, थ्रोट इरिटेशन, कहने का मतलब है छींक बहुत आती है, सर्दी जुकाम हो गया है, उससे जो है खांसी आने लगी है, छींकते छींकते जो है गाल लाल हो जाते हैं, आंखों में पानी आ जाता है और जो है क्या होता है कि गले में और नोज के अंदर इचिंग होता है, इरिटेशन होता है। तो ऐसे केस में जो है टोरकफ मिंट सिरप का इस्तेमाल करें। एंड इट आल्सो प्रोवाइड रिलीफ फ्रॉम कंजेशन, कहने का मतलब है सर्दी जुकाम से छाती चकड़ी हुई है और जो है स्टिफनेस इन द नोज है, नोक जकड़ी हुई है, तो ऐसे केस में जो है टोरकफ मिंट सिरप का इस्तेमाल करेंगे और पेशेंट ठीक हो जाएगा। साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसमें सिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड मिला है 5 mg, फिनाइल फरीन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 mg मिला है एंड डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन जो है 10 mg मिला है। साथियों डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg मिला है। साथियों तो 3 दवाइयों का मिश्रण है टोरकफ मिंट। टोरकफ मिंट जो है नया जो है कॉम्बिनेशन है ये इस कंपनी का। साथियों यूजेस बेनिफिट की बात करेंगे तो जैसे कि अभी बताया ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ, सूखी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही साथ जिनको कोल्ड की वजह से खांसी हो जाती है या फिर कॉमन कोल्ड हो जाता है तो उसमें बहुत अच्छा रिस्पांस करता है। जिनकी छाती अकड़ जाती है जो है और नमी बहुत भर जाती है, सर्दी लग जाती है, नेसल कंजेशन हो जाता है, उसमें बहुत अच्छी लाभकारी है। स्नीजिंग होती है, छींक बहुत आती है और जो इचिंग बहुत होती है, स्टिफनेस इन द नोज हो जाती है और थ्रोट में इरिटेशन होता है, तो ऐसे केस में जो है इसका इस्तेमाल करते हैं, पेशेंट ठीक हो जाता है। साथियों इसको टोरकफ मिंट सिरप पीने से कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट है, जैसे नोजिया, वोमिटिंग के चांस लगेंगे पर होती नहीं है, क्षणिक साइड इफेक्ट हैं। भूख जो है कम हो जाती है और सर में हल्का फुल्का दर्द होने लगता है। साथियों डोजेज डायरेक्शन की बात करेंगे तो साथियों बच्चों में जो है 3.5 ml सुबह शाम, कहने का मतलब है 3 साल से लेकर 12 साल तक के बच्चे का डिवाइडेड डोज जो है एज पर वेट के हिसाब से डॉक्टर एडजस्ट करेंगे। अदरवाइज 3.5 ml दिन में 3 बार, सुबह दोपहर रात, या फिर अगर कम खांसी है तो सुबह शाम। बड़ों में जो है 5 ml 1 टीस्पूनफुल सुबह शाम, या फिर ज़्यादा समस्या है तो दिन में 3 बार जो है इसका सेवन किया जाएगा, या फिर एज डायरेक्टेड बाय फिजिशियन। साथियों टोरकफ मिंट सिरप वर्क कैसे करता है? साथियों जैसा कि अभी बताया कि सिट्रीजिन 5 mg मिला है इसमें, फिनाइलफरीन एंड डेक्स्ट्रोमेथाफेन हाइड्रोब्रोमाइड, सभी का काम है जो है टू रिलीव कफ, कहने का मतलब है। और इसमें जो फिनाइलफरीन मिला है साथियों ये डिकॉन्जेस्टेंट है विच नैरो द स्मॉल ब्लड वेसल्स प्रोवाइडिंग द रिलीफ फ्रॉम कंजेशन। और जो है क्या होता है कि स्टिफनेस इन द नोज, नोज में कंजेशन हो गया है, स्टिफनेस हो गई है, उससे जो है फिनाइलफरीन जो है क्या कहते हैं आराम देता है। साथ ही साथ इसमें सिट्रीजिन मिली है जो एंटी एलर्जिक है विच रिलीव्स एलर्जिक सिम्टम्स लाइक रनिंग नोज, वाटरी आइज और स्नीजिंग, छींकने। एंड डेक्स्ट्रोमेथाफेन हाइड्रोब्रोमाइड जो है कफ सुप्रेसेंट है, रिलीव कफ बाय रिड्यूसिंग द एक्टिविटी ऑफ कफ सेंटर इन द ब्रेन। ब्रेन पे जाके जो है नर्वस सिस्टम को जो है ब्लॉक कर देता है और उससे जो है खांसी जो है सुप्रेस हो जाती है, दब जाती है। साथियों सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे, स्टोर इन कूल एंड ड्राई प्लेसेस, प्रोटेक्ट फ्रॉम सनलाइट, और एमआरपी इसकी 120 रुपये है। 100 ml का सिरप है, टार्क्यू फार्मास्यूटिकल कंपनी का ये प्रोडक्ट है, सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा, साथ ही साथ जिसको आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। तो साथियों इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी आप हमें जरूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।